मुझे बिठाओ पिछली दफा किन्नी को दरमियान से फाड़ के खा लिया गया था। किन्नी को छीलना है, छील के फिर खाना है। दो दो फाड़ियां करके खाओ या आधा आधा खाओ। छील के किन्नी चुको भी चुको। इधर देखो अब सारे, जब मैंने स्टार्ट करना तब नाखून के साथ इसको छीलना शुरू करना है। जिसको फाड़ते देख लिया ना मामू जी, जिसको फाड़ते किन्ने देखा अभी देगा फिर देगा फिर देगा। अच्छा जी, अब बारी आएगी जरा जो 40-45 साल की उम्र की